एक छोटे से गांव में राधा रहती थी। बहुत प्यारी, लेकिन हर काम में जल्दी हार मान लेती थी। एक दिन उसने एक छोटी सी चिड़िया को देखा, बार बार शाखा पर घोंसला बनाने की कोशिश कर रही थी। वो तिनके लाती रखती, लेकिन हवा आकर उन्हें गिरा देती। चिड़िया ने हार नहीं मानी, फिर तिनके लाई और फिर से गिर गया। ऐसा कई बार हुआ। आखिरकार कई कोशिशों के बाद उसने अपना मजबूत घोंसला बना लिया। राधा ने सोचा, अगर ये छोटी सी चिड़िया हार नहीं मानती तो मैं क्यों मानूं। उस दिन से राधा ने ठान लिया, अपने डर को छोड़ा और अपने सपनों को पूरा करना शुरू किया।